अफगानिस्तान की बगराम एयरबेस से खुदकुश हमले 4 बंदे हलाक ते 14 जख्मी थे। तालिबान जिम्मेदारी कबूल कर दी। नंगारहार फिजाई हमले दाइश के 13 जंगजू मारे गए। अफगानिस्तान खुदकुश हमलावर की वही कार्रवाई बगराम एयरबेस को निशाना बनाया था। जिले गवर्नर हाजी शकूर मुताबिक एयरबेस से जोरदार धमाका थे जिंदी आवाज़ परे परे तक सुनी गई तो खौफ हिरास कर गया। सिक्योरिटी फोर्सेस एयरबेस से मौजूद मजीद मुमकिन हमलावर की तलाश के ऑपरेशन किया। इमदादी टीम जख्मियों को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया। तालिबान हमले की जिम्मेदारी कबूल कर दी। उर्दू सूबा नंगरहार दाइश के ठिकाने को निशाना बनाया गया जैज 13 जंगजू मारे गए।